दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है, यानी कि दोस्तों आपके फ़ोन को जो स्पीकर है उसने काम करना बंद कर दिया है। तो दोस्तों आप अपने फ़ोन का स्पीकर को यानी कि अपनी सेटिंग में से कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस सेटिंग को ठीक करने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है। तो फ़ोन के स्पीकर को चालू करने के लिए आपको अपने फ़ोन की जो सेटिंग होती है उस सेटिंग को करना होगा। तो फ़ोन के स्पीकर को चालू करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर साउंड वाइब्रेशन का ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ये 4 ऑप्शन शो हो रहे हैं। तो इन 4 ऑप्शन को वॉल्यूम को आपको यहाँ पर बढ़ा लेना है कुछ इस प्रकार से। इन्हें बढ़ाने के बाद आपको यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पर देखना है कि डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन यहाँ से ऑन तो नहीं है। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन यहाँ से ऑन होता है तो आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आएगी। देन इसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब भी आपके फ़ोन में कोई भी आवाज़ नहीं आती है या फिर दोस्तों आपके फ़ोन में यहाँ पर इस प्रकार का एरो शो हो रहा है, यानी कि ईयरफोन मोड का ऑप्शन आपके फ़ोन में यहाँ पर शो हो रहा है। तो दोस्तों इसे हटाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आप इस एरो को आसानी से हटा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च वाले आइकन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सर्च करना है ईयरफोन मोड ऑफ। इतना आपको सर्च करना है। इतना सर्च करने के बाद आपके सामने ये वाली एप्लीकेशन शो हो जाएगी। सिंपली दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है और इसे इंस्टॉल करके आपको इसे ओपन कर लेना है। एप्लीकेशन को ओपन करते वक्त आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस शो हो जाएगा। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद एप्लीकेशन का इंटरफेस आपके सामने इस प्रकार का शो हो जाएगा। देन इसके बाद आपको यहाँ पर 2 ऑप्शन शो हो रही हैं। पहला ऑप्शन स्पीकर वाला और दूसरा ऑप्शन ईयरफोन मोड का। तो हमें अपने फ़ोन में स्पीकर को चालू करना है। तो स्पीकर को चालू करने के लिए आपको यहाँ पर स्पीकर वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये ग्रीन कलर का हो जाएगा। देन इसके बाद आपको पता करना है कि आपके फ़ोन को जो स्पीकर है वो चालू हो चुका है या फिर नहीं। तो इसे पता करने के लिए आपको यहाँ पर टेस्ट वाले आइकन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन से आवाज़ आनी चालू हो जाएगी। अगर दोस्तों आपके फ़ोन से आवाज़ आनी चालू हो चुकी है तो आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो चालू हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपने फ़ोन में आवाज़ को चालू कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल आइकन को दबा के प्रेस कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें।